बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम पे शुरू जो बड़ा मेहरबान नहाय रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अयान। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज मैं आपको अपने देरे की सैर कराता हूँ। चले आए अभी देरे की सैर आपको कराते हैं। चले दोस्तों, अभी हम जा रहे हैं, मैं और छोटा भाई। आओ छोटे भाई, ये देखे दोस्तों मेरा छोटा भाई। अभी हम जा रहे हैं, ये देखे दोस्तों। दोस्तों ये रहे हमारे खेत, ये देखे दोस्तों ये हमारे खेत है। आपको मैं अंधकार को बताना, आपको अच्छे लगे हमारे खेत? दो मेरा भाई आपको अच्छे लगे? दोस्तों मेरा भाई कह रहा है मुझे अच्छे लगे। अभी हम जा रहे हैं अपने डेरे। ये देखे दोस्तों का नस्ल मेरा भाई कह रहा है दोस्तों आई हुई है नहीं चीज है। अभी देखते हम जा रहे हैं, ये देखे ये भी हमें यहाँ पर भी कुछ तो है जानवर। अभी हम अपनी देरे जाती है फादर। दोस्तों अभी हम जा रहे हैं, ये देखे नज़ारे दोस्तों। यहाँ पर फूम भी जा हुआ है उन्होंने, ये देखे अमरूद भी है और भी कितना कुछ है यहाँ पर। भिंडी है ये क्या दोस्तों। मेरे छोटे भाई आपको नज़ारे अच्छे लगे? आ जाओ दोस्तों, अभी हम अपने तेरे पहुँच गए हैं। ये देखे हमारी बच्ची है ये, और ये गाड़ी है। ये देखे दोस्तों ये बच्ची और गाड़ी है। ये देखे दोस्तों ये पानी वाली होती है। ये देखे बच्ची है ये, और ये गाड़ी है हमारी। ये देखे ये मेरा छोटा भाई इधर था। ये देखे क्या हुआ मेरा छोटा भाई इधर था दोस्तों। इधर आज अंदर चले दोस्तों। ये रहा, ये देखिए एक ये भी गाय है, और ये भैंस है। दाद क्यों रहे हो दोस्तों? ये दाना मेरा, ये भी भैंस है, ये भी भैंस है, और ये भी भैंस है। एक ये भी है, एक ये भी है, और एक ये भी है, और ये गाय है दोस्तों। अभी चारा खा रही है, अभी भी इतना खा रही। ये देखो ये देखे दोस्तों गंदी दोस्तों सिंह मारती है। ये देख ये देख ये देख अभी आया आपको ये कते दिखाते हैं। ये देखे ये बच्ची है, ये देखे दोस्तों ये उठ गई है। ये देखे मेरा छोटा भाई से धरतिया मारे। ये देखे ये देखे दोस्तों ये भी मेरा ना छोटा भाई इसकी पहाड़ी लेता है। लो पहाड़ी दोस्तों ये देखे दोस्तों, इसे ऐसे करे ना। ये चले आए अभी आपको वो वाली भैंस से दिखाते हैं। आजू आजू छोटे पर दोस्तों हमने यहाँ पर पौधे लगाए हुए हैं। ये देखे कितने ज्यादा पौधे हैं। ये देखे तो ये अमरूद का, ये देखे कितने ज्यादा। ये अनार का दोस्तों, ये भी अमरूद का। ये देखिए छूता ऊपर गया मेरे छोटे भाई का। आइए दोस्तों ये भी
चारा खा रही है, अभी इनका मूड नहीं है। ये देखे दोस्तों, एक ये भी है, ये देखिए। इधर आओ मेरे छोटे भाई। अरे एक ये है दोस्तों, ये देखिए। और एक ये है, ये है दोस्तों, ये प्याज कटे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये नहीं मारती, वो जो सी दूसरी थी ना वो मारती है। ये देखिए, हाय हाय। अच्छा दोस्तों, इधर नहलाया हुआ है इसलिए चले आए अभी आपको छोटे अपने छोटे। ये देखे, ये देखे कत्ती, ये कत्ती आई दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए, ये भी दोस्तों कत्ती है। ये देखिए, पीछे हो जा, पीछे हो जा। दोस्तों ये पीछे नहीं हो रही, वो आती है दोस्तों, वो आती है। ये देखे दोस्तों, एक ये है, ये देखे। दोस्तों मेरा भाई बड़ा खुश है। हमने यहाँ पर थूम भी जा हुआ है। और ये देखे, ये दरख्त है, ये छाँव कर दिया जानवरों की इसलिए। ये देखे मेरा छोटा भाई भी। अभी हम आपको अंदर जाके दिखाते हैं। ये थूम हमने हवेली में उगाया हुआ है ना, कभी जरूरत भी पड़ सकती है। ये देखे दोस्तों, ये देखे, ये देखे, यहाँ पर हम जानवर बांधते हैं ना, इसलिए हमने ये दरख्त लगाए हुए हैं, छाए हो गर्मी है। ये देखे, ये देखे दोस्तों, ये माशाल्लाह। ये देखे थूम दोस्तों, मेरा छोटा भाई भी मेरे साथ ही है, पता नहीं क्यों। ये देखे दोस्तों, यहाँ पर हमने मूलियाँ उगाई हुई हैं। ये देखे, ये देखे मूलियाँ माशाल्लाह। फान मूली खानी है दोस्तों, मेरा भाई कह रहा मैंने मूली खा लिया, अभी से एक तोड़ के देती है। ये देखे दोस्तों, ये है मूली माशाल्लाह। अभी दोस्तों ये देखे दोस्तों, मैंने मूली तोड़ी है। चलो अभी इसे मेरे छोटे भाई को देते हैं। ये लो छोटे भाई, ये लो मूली। दोस्तों मेरा छोटा भाई मूली देख के बड़ा खुश है। चले आए, ये देखे, ये देखे दोस्तों, इसने ये देखे और भी कितनी सारी मूली है। ये देखे, ये देखे दोस्तों, ये बाहर निकल आई है। ये देखे, ये देखे फान। इधर आओ दोस्तों, मेरे छोटे भाई का नाम फान है। इधर हम अपने घर जा रहे हैं, हमने आपको दे रहे किसी और जो उस दिन मैंने मेरे भाई को मूली दी थी ना, ये देखे कैसे खा रहा है बंदरों की तरह। ये देखे दोस्तों, व्यू आप चेक करें माशाल्लाह। दोस्तों कमेंट्स करके बताना आपको व्यू अच्छा लगे माशाल्लाह। दोस्तों आपने मेरे पिछले व्लॉग में देखा होगा, यहाँ पर धौल वालों की वो फंसी थी, खौफनाक कुआं, वहाँ यहाँ पर धौल वालों की वो फंसी थी। ये मोटरसाइकिल है, क्या बताओ दोस्तों आपको। दोस्तों आप जल्दी जल्दी जाएँ, अयानाली व्लॉग्स है, वहाँ पर जाके देखें, आपको ये जो मिलेगी। ये देखे दोस्तों, ये देखे हरियाली माशाल्लाह। ये देखे दोस्तों, आ जाओ मेरे छोटे भाई, आ जाओ, कैसे बंदरों की तरह दोस्त। ये देखे तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें, कमेंट्स करें। दोस्तों आप सोचते होंगे अल्लाह हाफिज़ में मेरा भाई क्यों नहीं। ये देखे दोस्तों, आ जाओ मेरे छोटे भाई। ये देखे दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।